हेलो गाइस, कोकाटेल गाइस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो ये देखिए मेरे कोकाटेल्स हैं। मैंने इनको रात को पालक जो यानी कि स्पिनिश खाने के लिए दिया है। ये देखिए कैसे रात के समय जो मेरे कोकाटेल्स हैं वो स्पिनिश खा रहे हैं। ये देखिए। हेलो गाइस, वेलकम टू कोकाटेल गाय यूट्यूब चैनल एंड यू कैन सी इन दिस वीडियो माय कोकाटेल्स are eating the spinach in the night time. They are very love to eat the green vegetables. कभी कभार आप भी अपने कोकाटेल्स को ऐसे ग्रीन वेजिटेबल्स ज़रूर दें खाने के लिए, जिससे कि उनमें जो न्यूट्रिशन है और जो भी उनको विटामिन्स चाहिए वो सारे उनके कंप्लीट रहते हैं। वो ये देखिए मेरा एक लोटिनो का बेबी है। ये देखिए 35 डेज़ का अब हो गया है। 35 days old that baby, the Lotino can eat himself now. And as you can see, my cockatiels very love to eat the spinach or any green vegetables in the night time.